दोस्तों, क्या आपको पता है कि एयरप्लेन और शिप्स के आजू बाजू रेड और ग्रीन ये दोनों अलग अलग कलर के लाइट क्यों होते हैं? सबसे पहले ये शिप्स में इस्तेमाल किया जाता था वो इसीलिए कि पहले कम्युनिकेशन सिस्टम उतने अच्छे नहीं होते थे, या फिर ऐसा भी बोल दे कि कम्युनिकेशन सिस्टम नहीं होते थे तो ये गलत नहीं होगा। इसीलिए आगे से आने वाले शिप्स को या पीछे से आने वाले शिप्स को पता चल पाए कि शिप्स आ रही है या फिर जा रही है। इसी वजह से दो अलग अलग लाइट का इस्तेमाल किया जाता था और उसके बाद एयरप्लेन में भी ये ही टेक्निक का इस्तेमाल होने लगा। लेकिन आज के दशक में एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई है, राडार है, कम्युनिकेशन सिस्टम्स है, लेकिन फिर भी वो लाइट आज भी एयरप्लेन में ही लगी होती है, जो कि अच्छा है। तो कैसी लगी वीडियो? अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब